أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث لا إله إلا الله والله أكبر. صدق الله العظيم. محترم حضرات، سامعین کرام، حاضرین مسجد، عزیزوں اور بزرگوں، یہ قرآن مقدس کے 30ویں پارے کی مشہور سورت، سورۃ الضحا کی پاکیزہ، نورانی، مبارک، باعظمت، مطہر آیتیں ہیں. دعا کیجئے رب العزت والجلال ان مبارک آیات کی روشنی میں صحیح اور سچی بات عرض کرنے کی توفیق نصیب فرمائے اور ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. قرآن کریم کی سورت کا نام ہے سورۃ الضحا، اور یہ سورۃ پاک مکیہ ہے. ہجرت کا واقعہ پیش آنے سے پہلے اللہ کے محبوب مدنی آقا تاجدار مدینہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اطہر پر نازل ہوئی. اس سورت مبارکہ میں 11 آیتیں ہیں اور 172 حرف ہیں. اس کی تلاوت کے سننے والے کو 172 نیکیاں، اور جو شخص اس کی تلاوت کا شرف حاصل کرے اس کو 1720 نیکیاں حق تعالی شانہ کی طرف سے عطا کی جاتی ہیں. قرآن کریم کی یہ وہ سورت ہے جس سورت پاک کے پڑھنے کے بعد ایک مرتبہ تکبیر کہنا سنت ہے. تکبیر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سورت کے نزول کے وقت تکبیر پڑھی تھی، اس لیے یہ تکبیر پڑھنا سنت ہے. نہ صرف وضحا بلکہ وضحا سے لے کر آخر تک، یعنی والناس تک جتنی صورتیں ہیں، ہر صورت کے بعد ایک مرتبہ تکبیر پڑھنا سنت ہے، اس لیے کہ یہ وہ صورتیں ہیں جن صورتوں میں خاص فضائل ہیں، کمالات ہیں، وہ نوازشات ہیں جو اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر فرمائی ہیں. قرآن کریم کے شروع میں اللہ تعالیٰ نے قرآن کی عظمت بیان فرمائی. الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ. اور قرآن کریم کے آخر میں وہ ہستی، وہ شخصیت جس پر قرآن پاک نازل ہوا ہے، اس ہستی کی اللہ تعالیٰ نے عظمت اور کمالات اور خوبیاں بیان فرمائیں. علماء نے یہ بھی لکھا، حضرت شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے سورۃ الضحیٰ کی ایک خصوصیت کہ اگر کسی آدمی کی کوئی چیز کھو جائے، کوئی چیز گم ہو جائے، وہ شخص اس کو حاصل کرنے کے لیے 7 مرتبہ سورۃ الضحیٰ کی تلاوت کرے. کتنے مرتبہ؟ 7 مرتبہ. اور اس کے بعد وہ اپنی انگلی کو سے اشارہ کر کے کہے، اصبحت فی امان اللہ و امسیت فی جوار اللہ و اصبحت فی جوار اللہ و امسیت فی امان اللہ، 7 مرتبہ.
और उसके बाद वो दस्तक दे तो अल्लाह ताला इसकी बरकत से खोई हुई चीज़ को बंदे से मिला देता है। हज़रत शाह अब्दुल अज़ीज़ मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े आलिम, बहुत बड़े मुहद्दिस, बहुत बड़े मुफस्सिर शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह के बड़े साहिबजादे हैं। उनकी किताब है तफसीर अज़ीज़ी। उस तफसीर अज़ीज़ी में हज़रत ने गुमशुदा चीज़ों के लिए, कोई भी चीज़ों के लिए सूरह वज़ुहा की यह तासीर और इसके पढ़ने का यह तरीक़ा तहरीर फरमाया। अल्लाह तबारक व तआला के पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर यह सूरत नाजिल हुई और इसका शान नुज़ूल पस मंज़र आप सुन चुके हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही रब्बानी का सिलसिला कुछ दिनों के लिए बंद हो गया। ऐसा दो एक मरतबा हुआ। पहली मरतबा जो आप पर वही नाजिल हुई, यानी सूरह इकरा की पांच आयतें, सूरह इकरा की पांच आयतें जब नाजिल हुई पहली मरतबा, उसके बाद काफ़ी ज़माने तक वही रब्बानी का नुज़ूल नहीं हुआ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत बेचैन होते थे, मुस्तरिब होते थे, गमज़दा होते थे कि वही रब्बानी की जो लज्जत है वो नहीं मिल रही, जिब्रील अलैहिस्सलाम नहीं आ रहे। चुनाचे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्कतुल मुकर्रमा में कबीले अजियाद, जो महिला अजियाद है, उसमें आप तशरीफ़ ले जा रहे थे कि आपने सुना कोई कह रहा या मोहम्मद। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पीछे मुड़ के देखा तो कोई नज़र नहीं आया, दाईं तरफ देखा कोई नज़र नहीं आया, बाईं तरफ देखा कोई नज़र नहीं आया, तो आपने आसमान की तरफ जो नज़र उठा के देखा तो आपको नज़र आया कि ये वही फरिश्ता है जो पहली वही के कलिमात लेकर के गारे हिरा में जबल नूर में आया था। जिब्रील अमीन को देखा और देखा कि उनके पर का एक सिरा मशरिक में है और दूसरा मगरिब। आप पर दहशत तारी हो गई, आप बेहोश हो गए। हज़रत जिब्रील करीब आए और आप घर पे पहुँचे और आपने चादर ओढ़ ली, कंबल ओढ़ लिया। जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आ करके वही रब्बानी के कलिमात आपको सुनाए, या अय्युहल मुद्दस्सिर कुम फानज़िर वरब्बका फकब्बिर। ए चादर के ओढ़ने वाले, उठिए और अल्लाह ताला के बंदों को अल्लाह की मुखालिफत करने पर उसके आज़ाब से, उसकी पकड़ से डराइए और अपने रब की किबरियाई बयान कीजिए, अपने रब की बड़ाई बयान कीजिए, अपने कपड़ों को पाक साफ रखिए, गंदगी से आप अलग रहिए, यानी बुतों से जिस तरह आप अब तक के अलग रहे। इसी तरीके से एक दूसरा मौका वो था जब मुशरिकीन मक्का ने यहूद से सीख कर आपकी खिदमत में वो सवालात पेश किए, रूह किसे कहते हैं, सिकंदर ज़ुल्करनैन का वाकया क्या है, असहाबे कहफ कौन थे। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस एतमाद पर कि जिब्रील अलैहिस्सलाम आएंगे, वही नाजिल होगी, आपने कह दिया कि मैं कल इन सवालों का जवाब दूंगा, मगर इंशाअल्लाह कहना आप भूल गए, वही रब्बानी का नुज़ूल मौखर हो गया, बंद तो नहीं हुआ, ताखीर हुई उसमें। और मुफस्सिरीन लिखते हैं 12 दिन, 15 दिन, 25 दिन और आखिरी कौल 40 दिन तक वही नहीं आई। नबी करीम अलैहिस्सलाम बे इंतहा मुस्तरिब थे, बेचैन थे, गमज़दा थे। इस गमज़दा होने की हालत में आपके जो दुश्मन थे उन्होंने मजाक उड़ाना शुरू कर दिया, ताने देना शुरू कर दिए, आपका कौम और बढ़ गया। ये ताना देने वाला कोई और नहीं था, आपकी सगी चची उम्मे जमील आके कह रही हैं, मोहम्मद अराका शैतान का कत्तरक माज़ अल्लाह, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
मैं ये समझ रही हूँ कि तुम्हारे शैतान ने तुमको छोड़ दिया। इसी तरीके से मुशरिकीन ने कहा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उनका खुदा नाराज हो गया और खफा हो गया, छोड़ दिया है, तो आपका गम और ज़्यादा बढ़ गया। उस मौके पर रब्बुल इज़्ज़ति वल जलाल ने उस हस्ती की तसल्ली के लिए, जो तमाम दुनिया के लोगों को गमों से नजात दिलाने के लिए आया था, जो सारी दुनिया के गमजदों को गमों से नजात दिलाने के लिए आया था, जब वो गमजदा हो गया और गम बढ़ गया, तो रब्बुल इज़्ज़ति वल जलाल ने तसल्ली के लिए कुरान करीम की आयतें नाजिल फरमाई और फरमाया, कसम खा करके, वज़ुहा वल्लैल इज़ा सजा, वज़ुहा रोशन दिन की कसम, वल्लैल इज़ा सजा और रात की कसम जब वो खूब तारीख हो जाए, ज़ुहा जिस वक्त दिन में रोशनी ज़्यादा होती और रात का वो वक्त जिसमें अंधेरा ज़्यादा होता है, ये कसम खाने के बाद अल्लाह ताला ने फरमाया, मा वद्दअक रब्बुका वमा क़ला, ये आपके मुखालिफीन और ताना देने वाले झूठे हैं, आपके परवरदिगार ने ना आपको छोड़ा है ना आपका परवरदिगार आपसे नाराज हुआ है। और दलील क्या है, दिन ज़ुहा चाश का वक्त ये दलील है अल्लाह आपसे खफा नहीं, और रात की तारीकी ये गवाही दे रही है अल्लाह आपसे खफा नहीं, नाराज़ नहीं, इसलिए कि दिन का होना ये अल्लाह का फेल है। अल्लाह चाहता तो दिन होता है और रात का आना भी अल्लाह का फेल है, अल्लाह का काम है। अल्लाह अगर दिन को मुसल्लत कर दे तो पूरी दुनिया मिलकर के उसको रात से बदल नहीं सकती, और अल्लाह ताला अगर रात को दायमी बना दे पूरी दुनिया मिलकर के उस रात को दिन के उजाले से बदल नहीं सकती। रात भी होती और दिन भी होता है, रात का लाना ये भी अल्लाह का फेल है और दिन का लाना ये भी अल्लाह का फेल है। कभी रात को अल्लाह लाता है और कभी दिन को लाता है, ये अल्लाह ताला की कुदरत की निशानियाँ हैं। और उनके जब ये अल्लाह ताला का फेल है तो अल्लाह ताला का फेल हिकमत से खाली नहीं होता, अल्लाह हाकिम भी और हकीम भी है, जो भी करता उस काम में हिकमत होती है। रात उसने बनाई है आराम के लिए और आराम के लिए और सोने के लिए अंधेरा मुनासिब है, इसलिए रात को तारीक बनाया, और दिन बनाया अल्लाह ने ज़रूरियात को पूरा करने के लिए, कमाने के लिए, कारोबार के लिए, उसके लिए उजाले की ज़रूरत है, इसलिए दिन को अल्लाह ने रोशन बनाया। तो रात का आना इसमें भी अल्लाह की हिकमत है, दिन के आने में भी अल्लाह की हिकमत है। रात के बाद दिन का आना ये इस बात की अलामत नहीं है कि अल्लाह ताला दिन से खफा हो गया, या रात का आना इस बात की अलामत नहीं है कि अल्लाह दिन से खफा हो गया अब उसके बाद कभी दिन नहीं आएगा, और दिन का आना इस बात की दलील नहीं है कि अल्लाह ताला रात से खफा हो गया अब कभी रात नहीं होगी, बल्कि हिकमत है अल्लाह ताला की, कभी रात होती है और कभी दिन होता है, कभी दिन होता है कभी रात होती है। इसी तरीके से ऐ पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वही रब्बानी का आप पर नाजिल होना ये भी अल्लाह का फेल है, और वही रब्बानी के नुज़ूल में ताखीर हो जाना ये भी अल्लाह का फेल है। लिहाजा जिस तरह वो फेल हिकमत से खाली नहीं, अल्लाह का ये फेल भी हिकमत से खाली नहीं है। जिस तरह दिन का आना ये रात से खफा होने की अलामत नहीं है, इसी तरीके से वही का उतरना और उसके बाद रुक जाना ये अल्लाह के नाराज़गी की अलामत नहीं है, और ये इस बात की दलील नहीं है कि अब वही नहीं आएगी। जैसे दिन के बाद रात आती है, इसी तरीके से वही रुक जाने के बाद फिर वही आएगी। अल्लाह ताला का कोई फेल हिकमत से खाली नहीं होता। इसमें भी हिकमत क्या है, वही का रुक जाना ये भी क्या है, हकीकत में आपसे नाराज़गी की वजह से नहीं है, आपके रुतबे को घटाने के लिए नहीं है, बल्कि आपके दर्जे को, आपके मर्तबे को, आपके मकाम को बढ़ाने के लिए है। तुम दिए बाद मुखालिफ से न घबराए उकाब,
ये तो चलती हैं तुझे ऊंचा उड़ाने के लिए। उकाब जो परिंदा होता है, जब बहुत तेज हवा होती उसकी इसी तरीके से उस हवा के अंदर उड़ान भी उसकी बहुत ऊंची होती है। लिहाजा ये जो मसाइब हैं, आलाम हैं, अल्लाह ताला की तरफ से हालात आते हैं, ये खफगी की वजह से नहीं होते हैं, बल्कि हकीकत में ये दर्जात को बुलंद करने के लिए हैं। जब वही नहीं आई, वही आई तो उसकी लज्जत है, एक मज़ा है अल्लाह से हम कलाम होने का। वही में गुफ्तगू होती है अल्लाह ताला से, और जब महबूब से बात होती है तो उसमें क्या होता है, लज्जत होती है, मज़ा मिलता है, महबूब से बात करने में मज़ा मिलता है। और फिर महबूब भी कौन सा, महबूब मजाजी जो होता है, माशूक मजाजी, जब उससे गुफ्तगू करने में मज़ा मिलता है। और लोग रात रात भर बातें किया करते हैं, तो जो महबूब हकीकी होगा उससे गुफ्तगू करने में कितना मज़ा होगा। देखिए हुस्न मजाजी में मज़ा कैसा है, बुत तो ऐसे हैं खुदा जाने खुदा कैसा है। जब इश्क़ मजाजी में यह लज्जत है, महबूब हकीकी से बात करने में कितना मज़ा हो, उसका अंदाज़ा तो वही कर सकता है जिससे अल्लाह ताला से हम कलामी का शरफ़ हासिल हुआ। हज़रत मूसा आला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम से पूछिए, उनका लक़ब है कलीमुल्लाह, अल्लाह से बराह रात बात करने वाले। तो मूसा अलैहिस्सलाम से अल्लाह की गुफ्तगू हो रही है, अल्लाह ने क्या हम कलामी उनसे फरमाई, फरमाया वमा तिल्क बियमीनिका या मूसा, क्या है तुम्हारे दाहिने हाथ में है मूसा। किसने पूछा, किसने पूछा भाई, किससे पूछा, वमा तिल्क बियमीनिका या मूसा, तो मूसा तुम्हारे दाहिने हाथ में क्या है। उसका मुख्तसर सा जवाब था आसा, आसा के माने लाठी, आसा कह देते। मगर मूसा अलैहिस्सलाम ने देखा बात किससे हो रही है, अल्लाह ताला से। अल्लाह ताला से जब बात हो रही है उसमें लज्जत ही कुछ और है, मज़ा ही कुछ और है, लिहाजा बात मुख्तसर ना हो, थोड़ी बढ़ा दी जाए। तो क्या फरमाया, हिया, हिया माने ये, हिया आसा, ये लाठी है, ये भी नहीं कहा हिया आसा या, ये मेरी लाठी है। अब सवाल ये तो नहीं था आपकी है किसी और की है, सवाल तो सिर्फ इतना था आपके हाथ में क्या है, तो क्या जवाब था उसका, आसा लाठी। फरमाते हैं ये मेरी लाठी है, क्यों, लजीज बूद हिकायत दराज तर गुफ्ते गुफ्तेम, कहते हैं कि मज़ा आ रहा था बात करने में इसलिए हमने लंबी बात की। फिर क्या फरमाया मूसा अलैहिस्सलाम ने, अतवक्कऊ अलैहा, मैं इस पर टेक लगा लेता हूं। ये तो अल्लाह ने पूछा नहीं था कि ये लाठी किस काम आती है आपकी, आप इससे क्या करते हैं, पूछा ये था आपके दाहिने हाथ में है क्या, तो जवाब था आसा। मगर फरमा हिया आसाया, मेरी लाठी है, इतनी लंबी बात हुई, फिर अभी भी जी भरा नहीं, थोड़ी और बात कर ले, अतवक्कऊ अलैहा, और मैं इसके ऊपर टेक लगाता हूं, इससे मैं सहारा लेता हूं, थोड़ी और बात हो जाए अल्लाह ताला से। अतवक्कऊ अलैहा वहुशु बिहा अला गनमी, और इस लाठी की मदद से मैं अपनी बकरियों के लिए क्या करता हूं, पत्ते झाड़ता हूं। वहुशु बिहा अला गनमी, और इस लाठी की मदद से मैं अपनी बकरियों के लिए पत्ते झाड़ता हूं। यह भी खुदा ने नहीं पूछा था, लेकिन यह जवाब क्यों दे रहे हैं, इसलिए कि बात किससे हो रही है, अल्लाह ताला से, और अल्लाह ताला से हम कलामी की लज्जत ही कुछ और है। इसीलिए कुरान में है कयामत के, वला युकल्लिमुहुमुल्लाहु यौमल क़ियामा, अल्लाह जिन लोगों से नाराज होगा अल्लाह ताला उनसे बात नहीं करेगा। तो नाराज है, बात नहीं करे क्या फर्क पड़ता, कहा नहीं, हर बंदे के दिल में अल्लाह ताला की मोहब्बत है,
जिसको अल्लाह ने पैदा किया, हर एक के दिल में अल्लाह ने मोहब्बत रखी। इसलिए हर मजहब वाले लोग अल्लाह ताला को याद करते हैं अपने अपने हिसाब से। उनका तरीका सही नहीं है, लेकिन वो जो कुछ भी कर रहे हैं ये कैसे कर रहे हैं, अल्लाह की मोहब्बत में कर रहे हैं। सबको मोहब्बत जाहिर है, जब सबका खालिक अल्लाह है, सबका पैदा करने वाला अल्लाह है, तो अल्लाह की मोहब्बत होगी या नहीं होगी। और जब महबूब जिसकी मोहब्बत हो वो बात ना करे तो क्या होगा, सुकून मिलेगा, चैन मिलेगा, क्या होगा, तकलीफ होगी। इसीलिए अल्लाह सजा में बता रहा है कयामत के दिन मुजरिमों की सजा क्या होगी। अल्लाह ताला क्या फरमाता, वला युकल्लिमुहुमुल्लाहु यौमल क़ियामा, अल्लाह उनसे बात नहीं करेगा। मुफस्सिरीन ने लिखा है अल्लाह कहेगा तो अल्लाह बात तो करेगा, तो फरमाया बात करना भी दो तरीके से होता है। एक होता है बात करना मोहब्बत के अंदाज में, और एक होता है डांट और डपट के अंदाज में। अल्लाह ताला उनसे जो बात करेगा वो गजब वाली बात करेगा, अल्लाह ताला जो उनसे बात करेगा वो रहमत और मोहब्बत वाली बात नहीं होगी। गुफ्तगू भी होती मोहब्बत वाली और गजब वाली, लहजा बताता है कि गुस्से में है या खुश है, और निगाहें भी बताती हैं गुस्से में है या खुश हैं। सहाबे किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहि मजमईन को सच्ची और हकीकी वाकई मोहब्बत थी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। इसलिए सहाबे किराम खूब अच्छी तरीके से पहचानते थे कि आपकी निगाहें गजब की हैं या आपकी निगाहें खुशी की मोहब्बत की हैं। आपका लहजा गजब वाला है या आपका लहजा मोहब्बत वाला है। फरमाते हैं हजरत काब इब्ने मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो एक गज़वे में नहीं गए थे, और उस गज़वे का नाम है गज़वे तबूक। क्या नाम है? सबसे पहले गज़वे का नाम है गज़वे बद्र, और आखिरी गज़वे का नाम है गज़वे तबूक। उसमें नहीं गए, कोई उज़्र भी नहीं था, इरादा था कल चले जाएंगे, इसके बाद चले जाएंगे, इसके बाद चले जाएंगे, और होते होते नहीं जा पाए। अल्लाह के नबी तशरीफ ले आए। अब तशरीफ लाए तो क्या देखते हैं, मदीने में मुनाफिकों के अलावा कोई है ही नहीं, माजूरों के अलावा कोई नहीं है, अकेले मैं ही नहीं गया। बेइंतहा परेशान, अल्लाह के नबी से सामना कैसे करेंगे। तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए, और सारे मुनाफिक झूठे उज्र बयान कर रहे थे, मगर उन्होंने सच्ची सच्ची बात कही। कहा अल्लाह के रसूल कोई उज्र नहीं था, वाकया ये है, और मैं यूं ही अपनी काहिली की वजह से नहीं गए। तो फरमाते हैं अल्लाह के नबी ने मुझे देखा गजबनाक निगाहों से, ऐसी निगाहों से जिनसे गजब जाहिर हो रहा था, और आपने फरमा कि जाओ, तुमने सही कहा है, तुम्हारा मामला अल्लाह के हवाले। और 50 दिन के बाद उनकी तौबा कबूल हुई। गर्ज़े की सहाबे किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन निगाहें भी देखते थे और लहजा भी पहचानते थे। तो क़यामत के दिन अल्लाह ताला फरमाता है मुजरिमों को हम जो सज़ा देंगे, जहन्नम की सज़ा, सांप की सज़ा, बिच्छू की सज़ा, आग की सज़ा, ठंडक की सज़ा। लेकिन उन्हीं सज़ाओं में से एक सज़ा अल्लाह ने क्या बयान की, वला युकल्लिमुहुमुल्लाहु यौमल क़ियामा, अल्लाह ताला उनसे बात नहीं करे। बात तो करेगा, मतलब यह है रहमत वाली अल्लाह उनसे गुफ्तगू नहीं करेगा, गजबनाक लहजे में गुफ्तगू करेगा। अलम यातिकुम नज़ीर अवलम नुअम्मिरकुम मन यतज़क्करु फीहि मन तज़क्करा वजाअकुमुन नज़ीर। अल्लाह कहेगा क्या हमने तुम्हें इतनी जिंदगी नहीं दी थी जिसमें नसीहत हासिल करने वाला नसीहत हासिल कर सकता था। 40 साल की उम्र तुम्हें दी, 60 साल की तुम्हारी उम्र थी, 50 साल की तुम्हारी उम्र हुई, 60 साल हो गए, और उसके बाद भी तुमने कुछ समझा नहीं, हमारी इताअत नहीं की। वजाअकुम नज़ीर, और तुम्हारे पास डराने वाले भी आए,
अगर खुद नहीं समझे थे तो कम से कम अल्लाह की तरफ से जो डराने वाले आए थे, पैगाम लेकर के आए थे, उनकी बात तो सुनना चाहिए था। ये डराने वाले क्या हैं? उलमा ने लिखा है तफसीर में, डराने वालों से मुराद सफेद बाल, बाल जो सफेद हुए ये भी अल्लाह की तरफ से डराने के लिए आए हैं। क्या डराना है? क्या डराना है? क्या डराना है कि जिंदगी बहुत मुख्तसर बाकी बची है, सर में दर्द होना, कमर का झुक जाना, दांत में दर्द का होना, कान से कम सुनाई देना, निगाहों का कमजोर हो जाना, ये सब क्या है? अल्लाह की तरफ से डराने वाले हैं, इत्तिला देने वाले हैं, बाखबर करने वाले हैं। पोते का पैदा हो जाना, पोती का पैदा हो जाना, नवासे का दुनिया में आ जाना, ये सब अल्लाह ताला की तरफ से क्या है? वाइज हैं, डराने वाले हैं कि अब अल्लाह ताला से मुलाकात का इंतजाम कीजिए, अब अपनी जिंदगी के रुख को बदलिए, जिंदगी के धारे में तब्दीली कीजिए, अब अल्लाह को राजी करने की फिक्र कीजिए, अपने गुनाहों से तौबा कीजिए, माफी मांगिए। तो गर्ज़े कि अल्लाह ताला कहेगा तो फिर क्या कहेगा? फजूकू, चखो मजा, जालिमों का आज कोई मददगार नहीं हो। तो अल्लाह बात तो कर रहा है, फरमा अल्लाह बात तो कर रहा है, मगर ये बात मजे वाली नहीं है, बल्कि इसमें क्या है? लहजा कौन सा है? गुस्से का है, गजब का लहजा है। तो अल्लाह ताला ने फरमा वला युकल्लिमुहुम, अल्लाह उनसे बात वला, और क्या फरमा? अल्लाह उनको नजरे रहमत से नहीं देखेगा। किसको नजरे रहमत से नहीं देखेगा? गैर ईमान वाले तो हैं, ईमान वालों में से वो लोग जो अपने कपड़ों को, मर्दों में से अपने गट्टों को छुपा लेते हैं, पैंट है ये, पैजामा है ये, तहबंद है, पैर के गट्टे जब छुप जाते हैं तो अल्लाह तबारक व ताला इनसे नजर रहमत से इनको नहीं देखेगा। ये मामूली जुर्म नहीं है। तो गर्ज़े की मालूम यह हुआ कि अल्लाह ताला की जब मोहब्बत है और मोहब्बत करने वाला जब बात करता है तो बात करने से क्या होता? महबूब के बात करने से लज्जत मिलती, और अगर वो बात ना करे तो फिर क्या होता है? तकलीफ होती है। इसीलिए अल्लाह ताला ने इसको बतौर सजा के बयान किया कुरान करीम में कि अल्लाह ताला उनसे बतौर सजा के क्या उनको सजा देगा? सांप और बिच्छू की सजा अलग होगी, मगर तमाम सजाओं में सबसे बड़ी भारी सजा यह होगी कि अल्लाह ताला ऐसे बंदों से बात नहीं करेगा। ये क्या है? ये सजा है। अल्लाह उनको नजर रहमत से नहीं देखेगा। जन्नत की तमाम नेमतें एक तरफ और अल्लाह ताला का देख लेना और अल्लाह ताला का दीदार जन्नत की तमाम नेमतों में सबसे भारी नेमत है। तो हजरत मूसा अला नबीना अलैहि सलातु व तस्लीम अल्लाह से बात कर रहे हैं और बात करने में मजा आ रहा है, इसलिए बात को वो लंबी कर रहे हैं। फरमाया ही आसाया, ये मेरी लाठी है। जवाब था सिर्फ आसा, कहते हिया ये आसाया मेरी लाठी है, और फिर क्या कहा? अतवक्कउ अलैहा, मैं इस पर टेक लगा लेता हूं। फिर क्या कहा? वाहुशु बिहा आला गनमी, और इससे मैं अपनी बकरियों के लिए पत्ते भी झाड़ता हूं। फिर ख्याल आया अल्लाह से बात कर रहे हैं, मजा तो आ रहा है, लेकिन कहीं ऐसा ना हो ज्यादा गुफ्तगु करना बेअदबी हो जाए और अल्लाह ताला नाराज हो जाए। इसलिए हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने बात को समेट दिया और क्या कहा? वली अफीहा मआरिब उखरा, और इस लाठी से मेरे और भी बहुत सारे काम निकलते हैं और बड़ी काम की चीज है और बड़े फायदे इससे हैं। तो अल्लाह तबारक व ताला से मूसा अलैहिस्सलाम जो गुफ्तगु लंबी कर रहे थे, क्यों कर रहे थे? इसलिए कि अल्लाह ताला से गुफ्तगु करने में मजा कुछ और है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही नाजिल हुई और वही का सिलसिला रुक गया। तो अल्लाह के नबी से पूछिए, जो लज्जत मिल रही थी वो लज्जत खत्म हो गई, उस खत्म हो जाने की वजह से क्या होगा? बेचैनी हुई नहीं हुई? इंतजार में है आप किसके? कि वही आ जाए, जिब्रील आ जाए। ये इंतजार जो होता है कभी कभी ये भी मजा देता है।
देता है नहीं देता, ये तस्वूर ही तस्वूर में आदमी सोचता है। आप घर से निकले होंगे, आप ट्रेन पे बैठे होंगे, आप फुला जगह पहुंचे होंगे, आप फुला जगह पहुंचने वाले होंगे, अब आने वाले होंगे, वो आ रहे हैं, वो आते हैं, आ रहे होंगे, वो आ रहे हैं, वो आते हैं, आ रहे होंगे। शबे फिराक ये कहकर गुजार दी मैंने, पूरी रात इसी में गुजर गई इंतजार में, आंखों में शौक, दर पे नजर, दिल में इश्तियाक, आंखों में शौक, दर पे नजर, दिल में इश्तियाक, क्या बेखुदी थी मुझको तेरे इंतजार की। मदीने वाले नबी करीम अलैहिस्सलाम का इंतजार कर रहे हैं बड़ी शिद्दत के साथ, अल्लाह के नबी आने वाले, अल्लाह के नबी आने वाले हैं। इस इंतजार के अंदर भी क्या होता है, मजा होता है, लज्जत होती है। जो मजा इंतजार में देखा वो कहां वसले यार में देखा, मुलाकात के बाद वो मजा बाकी नहीं रहा। जो मजा कहे का था, इंतजार का था, है मुलाकात का भी मजा और है इंतजार का भी मजा, दोनों को मजे में फर्क है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर से निकले और आप भूख की हालत है, सिद्दीक अकबर भी आ गए वो भी भूखे हैं, हजरत उमर भी आ गए वो भी भूखे, तीनों लोग जब पहुंच गए एक अंसारी के बाग में, वो मौजूद नहीं थे, पता चला वो गए हैं मीठा पानी लेने के लिए। उनकी बीवी ने बिठाया और पानी छिड़का हुआ था और बाग में उम्दा हवाएं थी, वो तशरीफ लाए, देख के बड़े खुश हुए, इतने मुअज्जज मेहमान आए। और उसके फौरन बाद वो खजूर के दरख्त पे चढ़े और खजूरें लेकर के आए, और खजूरें सब पक्की नहीं थी, कुछ कच्ची खजूरें थी और कुछ पक्की खजूरें थी। आपने फरमाया कि जो पक्की खजूरें थी वो आपको लाना चाहिए था, ये कच्ची क्यों लाए? तो उन्होंने अर्ज किया, अल्लाह के पैगंबर, इन कच्ची और गद्दर खजूरों का मज़ा और है और पक्की खजूरों का मज़ा और है, मैं चाहता था इसका भी मज़ा आप हासिल करें, इसका भी मज़ा हासिल करें। इसलिए वही रब्बानी का नुज़ूल और अल्लाह ताला से हम कलामी, इसका मज़ा कुछ और है, और वही रब्बानी का रुक जाना और काफ़ी दिनों तक ना आना और नबी करीम अलैहिस्सलाम का उसका इंतज़ार करना, इस इंतज़ार में मज़ा कुछ और था। ये था वही रब्बानी के नुज़ूल का सबब। लेकिन दुश्मन क्या समझा, अल्लाह ताला नाराज हो गया इसलिए वही नहीं आ रही है, अल्लाह खफा हो गया इसलिए वही नहीं आ रही है। इसलिए अल्लाह रब्बुल इज्जत वल जलाल ने कसम खा करके दुश्मनों की बात की तर्दीद फरमाई पहले, और फरमा वज़ुहा वल्लैल इज़ा सजा, कसम है रोशन दिन की रोशनी की, वल्लैल इज़ा सजा, और कसम है रात की तारीकी की, मा वद्दअका रब्बुका वमा क़ला, आपके परवरदिगार ने ना आपको छोड़ा है ना आपका मालिक आपसे नाराज हुआ है। नाराज क्यों होगा, आपने कोई काम ही नहीं किया नाराज होने वाला, आपने क्यों भाई क्या हुआ, आपने कोई काम ही नहीं किया नाराज होने वाला, क्यों नाराज होने वाला काम क्या है, अल्लाह काहे से खफा होता है, है? नाराजगी से अल्लाह किस चीज से खफा होता है? हर आदमी फर्माबरदारी से खुश होता है, नाफरमानी से नाराज होता है। बाप की नाफरमानी जो औलाद करे तो बाप उससे नाराज है, और जो फर्माबरदारी करे उससे खुश होता है। तो अल्लाह तबारक व ताला भी अपने फर्माबरदार बंदों से खुश होता है और नाफरमान बंदों से नाराज होता है। और अल्लाह की नाराजगी क्या है, नेकी है गुनाह, अल्लाह ताला को नाराज करना ये क्या है, नेक काम है गुनाह का काम है। और नबी जो होता है वो गुनाहों से मासूम होता है, उससे गुनाह हो ही नहीं सकता, उससे गुनाह नहीं होता, नहीं उससे गुनाह नहीं होता ये मतलब नहीं है। बहुत सारे अल्लाह वाले ऐसे हैं, बहुत सारे सहाबा ऐसे हैं जिनसे जिंदगी भर कभी कोई गुनाह नहीं हुआ,
उनमें हजरत सिद्दीक अकबर भी हैं, न कभी बुत परस्ती की न कभी शराब को हाथ लगाया, लेकिन सिद्दीक अकबर क्या हैं? मासूम नहीं है। गुनाह न होना एक अलग चीज़ है, मासूम उसे कहते हैं जिससे गुनाह हो ही नहीं सकता। अल्लाह पहरा देता है, अल्लाह की हिफाजत होती है, जिसकी वजह से गुनाह सरजद नहीं हो सकता। तो आए पैगंबर, अल्लाह आपसे क्यों खफा होगा, अल्लाह आपसे क्यों नाराज़ होगा, आपने कोई नाराज़ी वाला काम किया ही नहीं है। नाराज़ी वाला काम तो कौन सा होता? गुनाह होता है, मासियत होती है, नाफरमानी होती है। आपने अल्लाह ताला की नाफरमानी की नहीं और आप अल्लाह की नाफरमानी कर भी नहीं सकते हैं, इसलिए कि अल्लाह तबारक व ताला आपकी हिफाजत फरमा रहा है। नबूवत से पहले भी नबी मासूम होता है, नबूवत के बाद भी नबी मासूम होता है। तो जब आपसे गुनाह कोई हुआ नहीं तो अल्लाह नाराज क्यों हो जाएगा? फिर क्या फरमाया? और अगर अल्लाह नाराज हो जाए तो एतराज किस पर होगा? नबी पर नहीं होगा, किस पर होगा? बोलो, अगर अल्लाह नाराज हो जाता तो किस पर एतराज था? नबी पर नहीं होता, किस पर होता? अल्लाह पर होता। कैसे होता? आपने कैसे मासूम बनाया था जो नाराजी वाला काम उन्होंने किया? अल्लाह पर एतराज होता नहीं होता? कि आपको तो मालूम है कि आदमी आगे चल के क्या करेगा। हम लोगों का मामला यह है, आज किसी से खुश है और कल किसी से नाराज है, आज दोस्ती है और कल दुश्मनी हो गई। क्यों हो जाता है ऐसा? ऐसा क्यों हो जाता है? इसलिए कि आदमी जाहिर को जानता है, दिल का हाल आदमी को पता नहीं होता। और जाहिर में आदमी जो चीज नजर आ रही है, जरूरी नहीं कि अंदर से भी वैसे ही हो। नजा जाहिर परस्ती पर अगर कुछ अक्लो दानिश है, चमकता जो नजर आए वो सब सोना नहीं होता। बज़ाहिर आदमी से मुलाकात की, बहुत अच्छा लगा, उसके अखलाक अच्छे, उसकी बातें अच्छी, लेकिन जब उसके साथ मामला रहा एक तवील जमाने तक तो देखा कि ये आदमी मतलबी है, ये खुदगर्ज है, ये अपने फायदे के लिए लगा हुआ है, ये हमारे फायदे के लिए नहीं है। तो आदमी क्या करता है फिर? उससे करारा कशी कर लेता है, उससे नाराज हो जाता है, ताल्लुकात बदल जाते हैं। ऐसा होता क्यों है? पहले से क्यों नहीं ऐसा किया उसने? पहले से इसलिए नहीं किया, इसलिए कि वो जाहिर देख रहा था और अंदर का हाल उसे मालूम नहीं था। क्या अल्लाह का मामला भी ऐसे ही है? अल्लाह का मामला भी ऐसे? अल्लाह जो पीछे है उसको भी जानता है, जो आइंदा होने वाला है वो भी जानता है, और फिर भला अल्लाह को मालूम नहीं होगा? इसलिए कि अल्लाह ताला ही ने तो अपने बंदों को बनाया है। अब जिस आदमी ने मशीन तैयार की है, पुर्जा तैयार किया है, जब वो उसके बारे में नहीं जानेगा तो कौन जानेगा? अला यालू मन खलक व हुवल लतीफुल खबीर, क्या अल्लाह नहीं जानेगा? उसी ने तो पैदा किया है, और जो पैदा करने वाला वो लतीफ और खबीर है। लिहाजा आए पैगंबर ये गलत कहते हैं, और आप रंजीदा ना होइए, आप गमजदा ना होइए, ना आपके परवरदिगार, फिर वैसे ही बैठ गए, ना आपके परवरदिगार ने आपको छोड़ा है और ना आपका परवरदिगार आपसे नाराज हुआ है, ना आपकी तरफ से कोई कसूर हुआ है, ना अल्लाह ताला की तरफ से कोई बेजारी हुई है। फिर अल्लाह ताला फरमाता, और ए पैगंबर, एक तसल्ली की बात हो गई, दुश्मन जो ताने दे रहे थे, ताने अल्लाह ने रद्द कर दिए। लेकिन सिर्फ तसल्ली इतने नहीं, अल्लाह के नबी खुश हो गए, अल्लाह के नबी खुश हो गए। काहे से? अल्लाह ने कह दिया हम नाराज नहीं, अल्लाह ने कह दिया हमने आपको छोड़ा नहीं। अल्लाह के नबी ने इसको बहुत बड़ी नेमत समझा, बड़ी कदर की, कि मालिक ने आसमानों से क्या किया, दुश्मनों की तर्दीद कर दी है। जैसे हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह अन्हा, जब मुनाफिकीन ने उन पर तोहमत लगाई और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रंजीदा और गमजदा, और सहाबा गमजदा, और सिद्दीक अकबर गमजदा, और तमाम अहले ईमान गमजदा, और एक महीना तकरीबन गुजर गया, फिर हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान पाक की सूरत नाजिल हुई। उस सूरत का नाम है सूरह नूर। उसमें दो रुकू नाजिल हुए, और उन रुकू में अल्लाह ताला ने बताया कि आयशा सिद्दीका पाक दामन हैं, और उन पर तोहमत लगाने वाले झूठे हैं, कज़्ज़ाब हैं,
اللہ کے غضب کے مستحق ہیں، دنیا میں بھی وہ ملعون ہیں اور آخرت میں بھی ان پر اللہ تعالیٰ کی پھٹکار برسے گی۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا اس کے بعد کیا کہتی ہیں؟ کہتی ہیں جب ان کی والدہ نے کہا کہ شکریہ ادا کرو اللہ کے نبی کا، تو فرمانے لگی آج تو میں کسی کا شکریہ نہیں ادا کروں گی، آج تو میں اس اللہ کا شکریہ ادا کروں گی جس نے میری شان میں، میری پاکیزگی میں قرآن پاک کی آیتیں نازل فرمائی ہیں۔ اور فرماتی تھی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا، یہ بہت بڑا اللہ نے اعزاز عطا فرمایا، واقعی یہ بہت بڑا اعزاز ہے۔ فرماتی ہیں میں یہ سمجھ رہی تھی میں پاک دامن ہوں، اللہ کے نبی خواب دیکھ لیں گے، نبی کا خواب بھی تو وہی ہوتی ہے، آپ کو خواب میں بتا دیا جائے گا عائشہ صدیقہ پاک دامن ہیں، مجھے یہ معلوم نہیں تھا اللہ کے وہاں میری یہ قدر ہے، اللہ کے وہاں میری یہ عظمت ہے کہ اللہ تعالیٰ میری پاکیزگی کے لیے باقاعدہ قرآن پاک کے دو رکوع نازل فرمائے گا، اور قیامت تک جو پڑھے جائیں گے مسجدوں میں، مدرسوں میں، نمازوں میں، تراویح میں، ہر مقامات پر پڑھے جائیں گے، اور جب جب وہ آیتیں پڑھی جائیں گی تو کیا ہوگا؟ تذکرہ کس کا ہوگا؟ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کا ہوگا۔ تو بڑی قدر کی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمنوں کا اللہ نے منہ کالا کر دیا اور اللہ تعالیٰ نے ان کے الزام کو غلط قرار دیا اور ان کے تانوں کا اللہ تعالیٰ نے جواب دے دیا، ما ودعک ربک وما قلا، نہ آپ کا پروردگار آپ سے خفا ہے اور نہ ناراض ہے، تو اللہ کے نبی بہت بہت خوش ہوئے، بہت خوش ہوئے کہ میرے مالک نے قرآن نازل کر کے ان دشمنوں کی تردید کر دی۔ جب آپ خوش ہوئے تو اللہ نے آپ کو اور خوش کیا اور کیا کہا؟ وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَّكَ مِنَ الْأُولَى، آخرت کہتے ہیں پچھلی کو، جو چیز پچھلی ہے تو کہتے ہیں آخرت، اور اولا کہتے ہیں اگلی چیز کو، اولا کے معنی پہلے، اگلی چیز، اور آخرت کے معنی پچھلی چیز۔ اللہ کیا کہہ رہا ہے؟ وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَّكَ مِنَ الْأُولَى، آپ کی ہر پچھلی حالت پہلی حالت سے زیادہ اچھی ہوگی۔ اے پیغمبر، یہی نہیں اللہ ناراض نہیں ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے پہلے بھی وحی آتی تھی، اب آپ پر مزید وحی نازل ہوا کرے گی، مسلسل اللہ کا کلام نازل ہوتا رہے گا، آپ کے درجات میں، آپ کے قرب میں، آپ کے علم میں اور آپ کے مقام و مرتبے میں کیا ہوگا؟ کمی نہیں ہوگی، بلکہ دن بدن اضافہ ہوتا چلا جائے گا۔ اور یہی ہوا، وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَّكَ مِنَ الْأُولَى، اور پچھلی حالت اگلی حالت سے بہتر ہے۔ پہلے جتنا قرآن نازل ہوا تھا، بعد میں جب قرآن نازل ہوا تو کیا ہوا؟ علم بڑھا نہیں بڑھا؟ ارے بڑھے گا نہیں بڑھے گا؟ جب جب قرآن نازل ہوتا رہا تو علم میں اضافہ ہوتا رہا۔ یہی نہیں، بلکہ پہلے کیا تھا؟ نماز پڑھتے تھے اللہ کے نبی، صحابہ بھی پڑھتے تھے، مگر کیسے پڑھتے تھے؟ دار ارقم میں پڑھتے تھے، حرم میں نہیں پڑھ پاتے تھے۔ اللہ نے پھر کیا کیا؟ آپ نے دعا مانگی، حضرت عمر کے ذریعے سے اسلام کو عزت عطا فرما، حضرت عمر مسلمان ہو گئے، اور نماز کہاں پڑھی گئی؟ کہاں؟ حرم شریف میں پڑھی گئی۔ اس حالت سے یہ حالت اچھی ہے یا نہیں ہے؟ پھر اور آگے بڑھئے، اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ پٹ رہے ہیں، بلال، خباب، زنیرہ، جو ایمان لا رہا ہے مارا جا رہا ہے، آپ ان مظالم کو دیکھ رہے ہیں اور آپ کوڑ رہے ہیں، اس لیے کہ آپ کو تو ہر امتی سے اتنی محبت ہے، اتنی سگی ماں اور سگے باپ کو نہیں ہو سکتی ہے، اور اس کے بعد صحابہ کے ساتھ یہ سلوک، حضور پاک علیہ السلام فکر مند تھے، اور آپ نے صحابہ سے کہا کہ ایسا ہے کہ تم حبش چلے جاؤ، حبش، وہاں کا بادشاہ نجاشی ہے، کہاں چلے جاؤ؟ ادھر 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 سرک کے، وہاں کا بادشاہ نجاشی، اگرچہ وہ مذہباً عیسائی ہے، مسلمان نہیں ہے، مگر وہ انصاف کرنے والا بادشاہ ہے۔ صحابہ وہاں پہنچ گئے، پہنچنے کے بعد کیا ہوا؟ وہ محفوظ ہو گئے شرارت سے، ظلم سے، زیادتی سے، اور اطمینان سے رہنے لگے،
اور نجاشی بادشاہ نے بڑی عزت کی اور آخر میں وہ بادشاہ خود بھی مسلمان ہو گیا۔ یہ کیا ہے؟ ولل آخرت خیر لک من الاولا، آپ کے غلاموں میں ابھی تک ایمان والوں میں کوئی بادشاہ نہیں تھا، آپ کی غلامی بادشاہ بھی کریں گے۔ چنانچہ دیکھیے نجاشی بادشاہ حبش کا بادشاہ ہے، وہ ایمان لا رہا ہے، دائرہ اسلام میں داخل ہو رہا ہے۔ یہ کیا ہے؟ یہ پہلی حالت سے بعد والی حالت دن بدن اچھی ہو رہی۔ پھر ایک وقت ایسا آیا کہ سارے کے سارے دشمن صحابہ چلے گئے وہاں سے آ کر کے مدینے چلے گئے۔ اب مدینے جانے کے بعد اللہ کے پیغمبر گھر پہ ہیں اور دشمن جان کے پیاسے، خون کی پیاسے آپ کو چاروں طرف سے گھیرے ہوئے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم حضرت صدیق اکبر کے ساتھ ہجرت کرتے ہیں، مدینے پہنچتے ہیں اور سارے دشمنوں کے منصوبے ناکام ہو جاتے ہیں اور حضور پاک علیہ السلام خیریت سے مدینے پہنچ گئے اور مدینے میں دین کی ترقی ہوئی۔ مدینے میں ہجرت سے اسلام کی عزت کا دور شروع ہوا، اسلام کی بلندی کا دور شروع ہوا۔ ہجرت کے بعد بدر کا واقعہ، ہجرت کے بعد احد کا واقعہ، ہجرت کے بعد حنین کا واقعہ، ہجرت کے بعد اور پھر مکے میں کیا ہوا؟ آپ طائف گئے اور طائف میں آپ کے اوپر پتھر برسائے گئے، پھر واپس آپ ہو رہے ہیں اور فوراً آپ نماز پڑھ رہے ہیں اور سات جنوں کی جماعت آ گئی وہاں پہ، آپ قرآن پڑھ رہے ہیں اور وہ لوگ کہنے چپ رہو، خاموش رہو، اور ساتوں نے جو قرآن پاک سنا اور سننے کے بعد ساتوں کے ساتوں ایمان لے آئے۔ اے پیغمبر، آپ کی پہلی حالت سے بعد والی حالت بہتر ہے، ابھی تو انسان ہی آپ کا کلمہ پڑھ رہے تھے، دیکھیے جنہوں نے بھی آپ کا کلمہ پڑھ لیا۔ اور پھر اسی مکہ المکرمہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے وہ شرف عطا فرمایا، وہ اعزاز عطا فرمایا جو کسی دوسرے پیغمبر کو نہیں ملا۔ وہ کیا ہے؟ معراج کا واقعہ پیش آیا، معراج کا واقعہ پیش آیا، کسی پیغمبر کو نہیں ملا یہ اعزاز اور شرف۔ مکہ المکرمہ سے آپ چلے اور کہاں آئے؟ مسجد اقصا، اور کس سواری پہ آپ سوار ہوئے؟ براق، اور براق برق سے بنا ہے اور برق کے معنی ہیں بجلی، چمک۔ تو بجلی جب چمکتی ہے آسمان میں تو کبھی پورب میں چمکی اور فوراً بعد وہ پچھم میں جا کے چمک رہی، اتنی تیز رفتار ہوتی ہے وہ سواری، اتنی تیز رفتار تھی جہاں آپ کی نگاہ پڑتی تھی وہاں اس کا ایک قدم ہوتا تھا۔ رات کے مختصر سے حصے میں آپ کہاں پہنچ گئے؟ مسجد حرام سے مسجد اقصا۔ مسجد اقصا، اقصا کے معنی ہیں دور، اقصا معنی اس مسجد کو مسجد اقصا کیوں کہا جاتا ہے؟ اس لیے کہ وہ مسجد مکے سے بہت دور ہے، بہت دور ہے۔ وہاں آپ پہنچ گئے، وہاں پہنچنے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دو رکعت نماز پڑھی مسجد اقصا میں، تحیت المسجد، اور اس کے دروازے پر ایک پتھر تھا، اس پتھر میں ایک سوراخ تھا جو بند تھا، حضرت جبریل نے وہ سوراخ پہلے کھولا اور براق کو اس میں باندھ دیا۔ حالانکہ وہ سواری کس کے لیے آئی تھی؟ اللہ کے نبی کے لیے آئی تھی۔ ہر سواری جانور بھی سمجھتا تھا کہ ہمیں کس کے لیے بھیجا گیا ہے، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہر آدمی واقف تھا، حتیٰ کہ پتھر وہ بھی کلمہ پڑھ رہے ہیں، درخت بھی آ کے سجدہ کر رہے ہیں، اونٹ بھی آ کے سجدہ کر رہا ہے۔ تو وہ سواری جو آپ کے لیے خاص طور سے بھیجی گئی تھی، اگر اس کو باندھا نہ جاتا تو کیا وہ براق جو سواری تھی وہ بھاگ جاتی؟ بتائیے، پھر اللہ کے نبی کیوں باندھ رہے ہیں؟ کیوں مانگ رہے ہیں؟ امت کو سبق دینے کے لیے، امت کو سبق دینے کے لیے۔ کیا؟ اسباب اختیار کرو، پھر اللہ پر بھروسہ کرو، پہلے اپنی گاڑی کو لاک کرو اور اس کے بعد اللہ پہ بھروسہ کرو، اب کوئی لے نہیں جائے گا۔ شٹر خالی گرا دیا اور اس کے بعد تالا لگاؤ، اللہ پہ بھروسہ کرو، اب چوری نہیں ہوگی۔ بیمار ہو علاج کرو، لیکن دوا بھروسہ دوا پر مت کرو، اللہ پر بھروسہ کرو، اب اللہ شفا دے گا۔
ये नहीं कि अल्लाह ताला ही देगा, जैसे पिछले दर्स में बताया था अल्लाह खिलाता है, तो देखे कैसे खिलाता है, अल्लाह ने रिज़्क़ का वादा किया है, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको बांध दिया। और बांधने के बाद फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहां से जो सफर किया है वो काहे से सफर किया, मेराज सीढ़ी से, काहे से किया, सीढ़ी से आपने सफर किया। मेराज के माने हैं सीढ़ी, जीना। अब जीने से अगर आप सफर करें और 5-10 मंजिला बिल्डिंग हो और आप चढ़ें तो आपका क्या हाल होगा, सांस फूलने लगेगी जवान आदमी की भी। और आसमान कितना ऊंचा है, यहां से दूर बहुत दूर, होश से आगे। और सीढ़ी से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गए तो कैसे आप गए होंगे, और रात का मुख्तसर सा हिस्सा। जैसे जैसे साइंस तरक्की कर रही है, दुनिया में जितनी तरक्की हो रही है वैसे वैसे कुरान और हदीस की बातों को समझना आसान होता चला जा रहा। कुरान जिंदा किताब है, यानी हर जमाने के साथ चलने वाली किताब। दूसरी किताबें जैसे जैसे जमाने ने तरक्की की वो किताबें इस लायक नहीं हैं, उनसे मसाइल हल नहीं हो सकते हैं। कुरान से मसाइल का जितनी तरक्की होती जाएगी हर दौर में कुरान रहनुमाई करता रहेगा। सफर में है अभी कुरान का एक एक गुल बूटा, गुजरती जाएंगी सदियां, मानी खुलते जाएंगे। कैसे का अल्लाह ताला के दिए हुए दिमाग से आज के इस दौर में इंसानों ने ऐसा जीना बनाया है जिसके जरिए से 50-50, 100-100 मंजिला बिल्डिंगों पर आदमी चढ़ जाता है, न उसका दम फूलता है, न उसकी सांस अटकती है, न वो परेशान होता है, वो खुद नहीं चलता बल्कि जीने खुद चलते, खुदकार जीने, ऑटोमेटिक जीने, इलेक्ट्रॉनिक जीने इंसान ने ऐसे बना लिए हैं। जब इंसान खुदा के दिए हुए दिमाग से ऐसे जीने बना सकता है तो सोचिए अल्लाह तबारक व तआला ने अपने महबूब जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कैसा जीना भेजा होगा। आप उस जीने के जरिए से तशरीफ ले गए, पहले आसमान पर दस्तक दरवाजे पे दी और पीछे फरिश्ता है। उस फरिश्ते ने क्या पूछा, कौन है दरवाजे पे, हम और आप अगर होते तो क्या कहते, हम हैं, हम लोग यही तो कहते हैं जब कोई पूछता कौन तो क्या कहते हैं, हम हैं। मगर जिब्रील अलैहिस्सलाम ये नहीं कह रहे हम हैं, वो कहते जिब्रील नाम बता रहे। क्यों, अगर नाम आप नाम बताने में इंसल्ट समझ रहे हैं। हालांकि उसूल यही है, राबता यही है, कायदा यही है, जब आदमी पूछ रहा कौन सा तो नाम बताइए। अगर नाम नहीं बताएंगे तो वो आदमी अंदर से क्या होगा, परेशान होगा या मुतमईन होगा, परेशान होगा। और इस्लाम मजहब में किसी को परेशान करना ये इस्लाम की तालीम नहीं है। खुद भी सलामत रहो, दूसरे लोगों को भी सलामत रखो, अजियत ना पहुंचाओ। और पढ़े लिखे लोग ये हरकत करते हैं, पूछा कौन कौन साहब है दरवाजे पे, तो उनका हम है। और बाद लोग उससे बड़ी गलती करते हैं, वो क्या, पूछा कौन, चुपचाप खड़े हुए हम भी नहीं कह रहे हैं। अब आदमी परेशान हो, अल्लाह जाने कौन रात में आ गया, कोई गिरफ्तार करने के लिए आया है क्या है, परेशान हो रहा है। ये सब हुस्ने मुआशरत के खिलाफ है, ये आदाब मुआशरत में से ये चीज आती है। तो जिब्रील अलैहिस्सलाम से पूछा किसने, कौन है दरवाजे पे, किसने पूछा था, किसने पूछा, फरिश्ते ने। वो फरिश्ता जिब्रील से बड़ा था छोटा था, छोटा है, मातहत है जिब्रील का, जिब्रील अलैहिस्सलाम के अंडर में काम करने वाला फरिश्ता है। तो जिब्रील ने कहा मुझे नहीं पहचानते हो, ये नहीं कहा बल्कि क्या कहा, कौन का जिब्रील, मम्मा का कौन है आपके साथ में, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मोहम्मद सल्लम है। अरसिला इलैही, क्या आपको बुलाया गया आसमानों पर, नाम अरसिला इलैही, जी हां बुलाया गया है। अब दरवाजा खुला, पहले आसमान पर आपकी मुलाकात हो रही किससे, हजरत आदम अलैहिस्सलाम से। हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम फरमा रहे ये आपके वालिद हजरत आदम है, इनको सलाम कीजिए।
हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको सलाम किया। आप ये बताइए दर्जा किसका बड़ा है, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का बड़ा है या हुजूर पाक अलैहिस्सलाम किसका दर्जा बड़ा है? मगर सलाम कौन कर रहा? अल्लाह के पैगंबर। इससे क्या पता चला? जो आदमी बाहर से आ रहा है उसे सलाम करना चाहिए, चाहे वो बड़ा हो चाहे छोटा हो, चाहे बाप हो चाहे उस्ताद हो चाहे दादा हो, आने वाले को करना चाहिए सलाम। है आयत पैरवीय सुन्नत खैरुल अनाम उस पर, बड़ा हो आने वाला फिर भी लाजिम है सलाम उस पर। अल्लाह के पैगंबर ने सलाम किया है, और सलाम करने से क्या होता है? इज्जत घटती थोड़ी है, ये तो नेकी है, ये तो सवाब का काम है, ये तो इबादत है, इबादत तो सबको करना चाहिए। तो आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमा मरहबम लिबनि सालेह, मरहबा हो नेक बेटे के लिए। तो फिर दूसरे आसमान पे पहुंचे, वहां भी सवाल और जवाब। दूसरे आसमान पे जो आपकी मुलाकात हुई तो दो खालाजात भाइयों से हुई, दो खालाजात भाइयों से। खालाजात भाई किसे कहते हैं? खाला किसे कहते हैं? खाला, खाला जानते हैं किसे कहते हैं? नहीं मालूम? अरे खाला किसे कहते हैं? माँ की बहन को कहते हैं। तो दूसरे आसमान पर दो भाइयों से मुलाकात हुई, वो दोनों खालाजात भाई थे और दोनों पैगंबर हैं। ये दोनों खालाजात भाई कौन कौन है? कुछ तो बोले, देखिए कम से कम बोले तो कुछ, और कुछ तो ऐसे हैं वो इंतजार में बैठे, कोई कहे तो फिर हम कहते हाँ यही है, हाँ यही थे। दो पैगंबर जो आपस में खालाजात भाई हैं, वो एक हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम है, दूसरे हज़रत यहया अलैहिस्सलाम। यहया अलैहिस्सलाम की वालिदा ईसा अलैहिस्सलाम की वालिदा की बहन है, और ईसा अलैहिस्सलाम की वालिदा यहया अलैहिस्सलाम की वालिदा की बहन है। ये दोनों खालाजात पैगंबर है, खालाजात भाई है, और इन दोनों से जो मेराज में मुलाकात हुई नबी करीम अलैहिस्सलाम की, तो कौन से आसमान पर हुई? दूसरे पे। याद रखिएगा, अभी सुनेंगे। तो उन्होंने कहा मरहबम बि अखिस सालेह, मरहबा हो नेक भाई के लिए। आदम अलैहिस्सलाम ने कहा बेटे के लिए, इसलिए कि वो सबके बाप हैं और बाकी अंबिया क्या हैं? आपस में सब भाई भाई हैं। तो उन्होंने ये कहा। फिर तीसरे आसमान पे पहुंचे, वही सवाल और जवाब, फरिश्ता कर रहा है हजरत जिब्रील से, और जिब्रील जवाब दे रहे, बिल्कुल गुस्सा भी नहीं हो रहे, झुंझला भी नहीं रहे। तो हमारे मातहत हो, तुम्हारे दिमाग खराब हो गए, तुम हमारा नाम पूछ रहे हो, कुछ नहीं अदब है। तीसरे आसमान पर जो मुलाकात हुई तो किससे हुई? हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम से। किससे? इदरीस अलैहिस्सलाम से। सबसे पहले कपड़ों का सिलना और औजान और लिखना, ये हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के बंदों को सिखाया है। इदरीस अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई, उन्होंने मुबारकबाद दी, सलाम किया उनको। फिर कई आसमान हो गए, चौथे आसमान पे पहुंचे। चौथे आसमान पे जो मुलाकात हुई वो किससे हो रही? हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम, यूसुफ अलैहिस्सलाम से उन्होंने मुबारकबाद दी। आपने फरमाया मैंने यूसुफ को देखा, फैजा हुआ ऊतिया शत्रुल हुस्न, तो मैंने देखा दुनिया की मखलूक का आधा हुस्न हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को दिया गया है, मेराज की रात में आपने उनको देखा। फिर वहां से और आगे बढ़े, पांचवा आसमान आया, वहां मुलाकात हुई हजरत हारून अलैहिस्सलाम से। किससे? हारून अलैहिस्सलाम कौन है? मूसा अलैहिस्सलाम के भाई। और यहया अलैहिस्सलाम क्या थे? ईसा अलैहिस्सलाम के भाई, मगर वो भाई थे खालाजाद, और ये दोनों भाई हैं सगे। कौन? हजरत हारून और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम। और उम्र में हजरत हारून बड़े हैं, मूसा अलैहिस्सलाम छोटे हैं, मगर नबी अल्लाह ताला ने पहले मूसा अलैहिस्सलाम को बनाया और बाद में नबूवत अल्लाह ने हजरत हारून अलैहिस्सलाम को दी। हजरत हारून अलैहिस्सलाम से मुलाकात कौन से आसमान पर हुई? पांचवें आसमान पर। पहले आसमान पर और दूसरे पर है?
कौन कौन भाई, कौन कौन बताइए ना। दो खालाजाद भाई हजरत यहया और हजरत जकरिया, और तीसरे आसमान पे ये देखिए इतनी जल्दी सब भूल गए, इदरीस अलैहिस्सलाम चौथे आसमान पे और पांचवें आसमान पे। अब आसमान कै बचे, दो। छठे आसमान पर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई और आठवें आसमान पर, सातवें आसमान पर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई और सातवें आसमान पर देखा कि एक और काबा बना हुआ है, जैसे जमीन पे काबा ऐसे इसी की समत में बिल्कुल सीध में काबा है, उसका नाम है बैतुल मामूर। आपने देखा उससे, चूंकि काबा बनाया था दुनिया में इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने, वहां भी काबे के पास बैठे हुए और पीठ कमर लगाए हुए काबे की दीवार से, और यह भी आपने देखा कि फरिश्ते आ रहे उसका तवाफ कर रहे हैं, और आपने फरमाया उसका तवाफ रोजाना 70,000 फरिश्ते करते हैं। कितने? और जो एक मर्तबा कर लेता है कयामत तक दोबारा उसको मौका। और यहां 25-25 हज, अल्लाह की मेहरबानी से 50-50 हज, ना मालूम कितने उम्रे, कितने तवाफ लोग करते रहते हैं, लेकिन वहां फरिश्ते 70,000 और फिर जो एक मर्तबा कर लेता दोबारा, इससे अंदाजा होता है कि फरिश्तों की तादाद कितनी है। कब से सिलसिला चल रहा है और कब तक चलता रहेगा, और जो एक मर्तबा आया दोबारा उसको मौका नहीं मिलेगा। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आगे बढ़े और कहां पहुंचे, आप कहां पहुंचे, आसमानों का सफर खत्म हो गया, यह सफर तो सीढ़ी से था, आगे सफर उसके लिए तीसरी सवारी आई, इसका नाम है रफ रफ, एक मसनद जैसे तख्त होता है, और सिदरतुल मुंतहा तक पहुंचे आप। हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने फरमाया जो बेरी का दरख्त है, फरमाया कि बस इसके आगे हम नहीं जा सकते, यही है मेरी हद, आप आगे जाइए। अल्लाह करा वलल आखिरतु खैरुल लका मिनल उला, अय पैगंबर आपकी हर बाद वाली हालत पहली हालत से अच्छी होगी, अफजल होगी, आला होगी। देखिए पहले क्या था, मक्के के लोग सता रहे थे, ताइफ के लोग पत्थर मार रहे थे, आज क्या आलम है, आप वहां पहुंच रहे हैं जहां कोई पैगंबर नहीं पहुंचा, जहां सबसे बड़ा फरिश्ता यानी फरिश्तों के सरदार जिब्रील अलैहिस्सलाम भी रुक गए, आगे नहीं जा रहे, आगे आप पहुंचे। और आप वहां पहुंचे जो अल्लाह की सबसे बड़ी मखलूक है, सबसे बड़ी मखलूक है, मखलूक किसे कहते हैं, जिसको अल्लाह ने बनाया है। क्या चीज है जिसको अल्लाह ने नहीं बनाया? आसमान, जमीन, जन्नत, जहन्नम, अर्श, कुर्सी, नबी, वली, कुतुब, अब्दाल, सब क्या है, ये मखलूक अल्लाह के बनाए हुए। लेकिन सबसे बड़ी मखलूक कौन है हमारी नजर में, सबसे बड़ी मखलूक अल्लाह की क्या है, बोलो भाई। अब उसमें भी सोच रहे किसको बड़ा बताएं, अल्लाह ने जितनी चीजें बढ़ाई हैं और जो सबसे बड़ी हमें दिखती है वो क्या है, आसमान है। कहीं उसकी हद ही नहीं, कहीं उसका किनारा नहीं मिलता। इस आसमानों से बड़ी अल्लाह की कुर्सी है, कितनी बड़ी है, वसीआ कुर्सी यूहु समावाति वल अर्ض, कुर्सी इतनी बड़ी है कि सातों आसमान और सातों जमीन अगर उसमें डाल दिए जाएं तो ऐसा लगेगा जैसे कि एक बहुत बड़े थाल में, तश्तरी में एक अंगूठी का छल्ला डाल दिया गया, इतनी बड़ी है कुर्सी। इस कुर्सी से भी बड़ी, इस कुर्सी को भी किसी ने नहीं देखा, इस कुर्सी से भी बड़ी अल्लाह की मखलूक है जो सबसे बड़ी है, सबसे बड़ी है, और उसका नाम है अर्श। वहुवा रब्बुल अर्शिल अजीम, अल्लाह फरमाता है वो अर्श अजीम, बड़े अर्श का मालिक, सबसे बड़ी मखलूक कुरान कहता है, लिहाजा हम मानते हैं। तमाम अंबिया इस पर ईमान लाए, और ईमान जो लाए वो कैसे लाए, बिल गैब, बगैर देखे, वो देखा किसी ने नहीं। अगर हम लोगों ने नहीं देखा तो सहाबा ने भी नहीं देखा, नबियों ने भी नहीं देखा,
कमोबेश 1,24,000 पैगंबर आए हैं, मगर अल्लाह की सबसे बड़ी मखलूक को किसी पैगंबर ने नहीं देखा, अगर देखा है तो अकेले जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा है। अल्लाह फरमाता वलल आखिरतु खैरुल लका मिनल उला, अय पैगंबर आपकी हर बाद वाली हालत पहली हालत से आला होगी, अफजल होगी। हम आपसे नाराज नहीं है, खफा नहीं है, हम आपको नवाजते चले जाएंगे। यहां तक कि अल्लाह के पैगंबर कहां पहुंचे, जा कोई नहीं पहुंचा, अर्शे आजम पर अल्लाह की हुजूर में, अल्लाह की जनाब में। और वहां जाने के बाद आपने क्या कहा? अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबात। ये हम लोग भी पढ़ते हैं, कब पढ़ते हैं हम लोग? दो रकात के बाद या फिर कादे अखीरा में। क्या माने इसके? ये वो कलिमात हैं जो अल्लाह के पैगंबर अलैहिस्सलाम ने मेराज की रात में अर्श आदम पर पहुंचकर अल्लाह की जनाब में कहे थे। अत्तहियात के माने हैं तमाम मुंह से की जाने वाली इबादतें। जबान से की जाने वाली इबादतें क्या हैं? क्या है? तस्बीह है, जिक्र है, तिलावत है, दीन की बात बताना है, ये सब क्या है? जबान से की जाने वाली इबादतें। अल्लाह ताला के नबी ने फरमाया अत्तहियात, और फरमाया वस्सलावात, और जिस्म से की जाने वाली इबादतें। खालिद जिस्म से जिनमें इबादत होती है, और किसी चीज का दखल नहीं है। कुछ इबादतें ऐसी हैं जो खालिद माल से होती हैं, कुछ खालिद जिस्म से होती हैं, कुछ ऐसी हैं उनमें माल भी खर्च होता है और जिस्म भी खर्च होता है। खाली जो जिस्म से की जाती इबादत वो कौन सी है? रोजा और नमाज। अल्लाह का शुक्र है ये नेमत हम सबको हासिल है, दोनों हासिल है, कौली भी हासिल है और बदनी भी हासिल है। जब आदमी नमाज पढ़ेगा तो रुकू करेगा, सजदा करेगा, तो किससे करेगा? हाथ पैरों से करेगा। और साथ साथ नमाज में क्या होगा? जबान से क्या करेगा? सुभान अल्लाह, सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका, सुभान रब्बियल अजीम, कुरान की तिलावत कर रहा है। जबान की भी इबादत है, एक ऐसी इबादत है जिसमें इंसान का पूरा जिस्म लगता है। क्या फरमाया? सजदे में तो फरमाया कि 7 हड्डियां लगना चाहिए सजदे की हालत में। उमिर तो अन अजुदा अला सब अतु आजम, मुझे हुक्म दिया गया है कि मैं सजदा करूं 7 हड्डियों पर। कितनी हड्डियों पर? मालूम है सजदे में 7 हड्डियां लगना चाहिए। 7 हड्डियां अगर लगेंगी तो सजदा होगा, बगैर उज्र के अगर उसमें हड्डी नहीं लगेगी तो फिर सजदा नहीं होगा। वो 7 हड्डियां क्या हैं? नाक और पेशानी, ये दोनों एक, और उसके बाद दोनों हाथों की हथेलियां, कह हो गई 3, फिर दोनों घुटने, कितने हुए? 5, फिर दोनों पैरों की उंगलियां, 7 हो गई। अगर आदमी की नाक में कोई दाना है, उज्र है, तो आदमी खाली मत्था लगा दे। अगर पेशानी में उसके कोई फोड़ा वगैरह है तो नाक लगा दे। लेकिन बाद लोग सजदा करते उसमें नाक नहीं लगती, जिस सजदे में नाक ना लगे वो हकीकत में सजदा है ही नहीं। क्यों? सजदा इबादत के लिए होता है, और इबादत के माने जलील करना। किसके सामने? अपने आप को सबसे बड़े के सामने जलील करना, जिससे बड़ा कोई नहीं। अल्लाह की मखलूक में सबसे बड़ी मखलूक, अजमत वाली मखलूक इंसान है, और इंसान का सर अगर झुके तो सबसे बड़े के आगे झुकना ये तो क्या है? शुक्र है। और अपने से कम के आगे झुका देना ये नाशुक्री है। इसीलिए गैरुल्लाह के लिए सजदा करना हराम है। तो नाक अगर आदमी की न लगे, क्या कहते हैं? नाक रगड़ते हुए आएंगे, कहते नहीं मियां नाक रगड़ते हुए आएंगे, मतलब जलील होंगे। तो सजदे में नाक नहीं लगाते, खाली पेशानी लगती, इसका लगाना भी जरूरी है, वाजिब है, नाक भी हो पेशानी हो। तो 7 हड्डियां हैं, और यही वो 7 हड्डियां हैं, जब आदमी को नहलाया जाता मरने के बाद तो इन्हीं हड्डियों पर क्या लगाया जाता है? क्या चीज? काफूर। चाहे नमाज पढ़ता हो चाहे न पढ़ता हो, ये काफूर इन हड्डियों पे क्यों लगाया जा रहा है पता है? ये एजाज है, ये इनकी इज्जत की जा रही है, तकरीम की जा रही है। ये वो आज़ा हैं जिन आज़ा के ज़रिए से वो अल्लाह तबारक व तआला की इबादत किया करता था, सजदा किया करता था।
अल्लाह तबारक व ताला इज्जत देना चाहता है, मगर जो आदमी सजदा नहीं करता वो हकीकत में उसको इज्जत पसंद नहीं है, वो बाइज्जत बनना नहीं चाहता। अल्लाह के आगे जब आदमी झुकता है तो उसे कहीं झुकना नहीं पड़ता है। वो एक सजदा जिसे तू गरा समझता है, हजार सजदों से देता है आदमी को नजात। अल्लाह इज्जत देने के लिए बुलाता है। अल्लाह की शान देखिए, ये मेराज का तोहफा है सजदा, ये नमाज अल्लाह ताला ने रोजे जमीन पे फर्ज की है, और जकात जमीन पे फर्ज की, और हज जमीन पे फर्ज किया। लेकिन जब नमाज को फर्ज करना हुआ तो अल्लाह ताला ने अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहां बुलाया? अर्श आदम पर बुलाया। और बुलाने के बाद नमाज का अल्लाह ने तोहफा दिया है। अल्लाह ताला जिस बंदे की इज्जत करना चाहता है, तमाम ईमान वालों की अल्लाह इज्जत करना चाहता है, इसीलिए अल्लाह ताला ने क्या कहा? नमाज सब पे फर्ज कर दी। और नमाज तो हर जगह हो जाएगी, लेकिन मस्जिद में नमाज पढ़ोगे तो क्या है? यह है नमाज को कायम करना। और हदीस में आता है मस्जिद घर किसका है भाई? अल्लाह का है। और जब आदमी किसी के घर पे जाता है तो उस घर का क्या कहलाता है? वो है मेहमान कहलाता है। तो जो नमाजी आता है मस्जिद में वो कौन होता है? अल्लाह का मेहमान होता है। और मेहमान के बारे में क्या बताया गया? मेहमान के बारे में क्या बताया गया? मन कान युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर फलयुकरिम ज़ैफहु, जो अल्लाह पर ईमान रखता हो, आखिरत पर ईमान रखता हो, उसको मेहमान की इज्जत करना चाहिए। बेइज्जती ना हो, मेहमान की तौकीर हो, ताजीम हो। अगर अल्लाह पर ईमान है और आखिरत पर ईमान है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे बड़े मोमिन हैं, आपने सबकी ताजीम की है। मुशरिक भी आपके घर पे मेहमान हुए, काफिर भी आपके घर पे मेहमान बने, तो आपने कैसी इज्जत की? आपने उस मुबारक बिस्तर के ऊपर आपने लेटा दिया जिस पाक बिस्तर के ऊपर आप खुद लेटा करते थे। आपके बिस्तर से ज्यादा मुबारक किसका बिस्तर हो? ये ताजीम है, ये इकराम है, हर उम्मती पर आपने लाजिम कर दिया। फरमाया कि अगर ईमान है अल्लाह और आखिरत पर, मेहमान की इज्जत करो। तो जो आदमी मस्जिद में आता है तो वो क्या होता है? अल्लाह का मेहमान होता है। और अल्लाह ताला क्या करता है फिर? उसकी मेहमान क्या चाहता है, मेजबान क्या चाहता है? मेहमान मेरे घर से जब जाए तो नाराज होके जाए, ये चाहता है, खुश होकर के जाए। इमाम शाफई रहमतुल्लाह अलैह एक बादशाह के मेहमान हुए, और बादशाह इमाम शाफई की मेहमानी कर रहा है। आज खाने में क्या बनेगा? तो बादशाह जो लिख के दे रहा है, आज ये होना चाहिए, आज ये होना चाहिए, आज ये होना चाहिए। एक दिन खाने में जो बादशाह ने लिस्ट दी थी, उन चीजों के अलावा एक चीज और भी थी जो रोजाना बनवाता था, अलग अलग आइटम, उनमें से जो उसने बनवाए थे उनमें से एक चीज क्या थी? ज्यादा थी। तो बादशाह ने तलब किया अपनी कनीज को, मैंने तो ये नहीं कहा था, ये एक जायज चीज कैसे है? तो उस कनीज ने कहा, जा पना, ये जो मेहमान आए हुए हैं यानी इमाम शाफई, इन्होंने कहा था ये भी बना लेना। मेहमान की ये फरमाइश थी। बादशाह ने कहा, तुमने मेरा दिल खुश कर दिया, तुमने मेरे मेहमान को खुश किया, इरादा खुश करके तुमने मुझसे पूछा भी नहीं और तुमने उसके दिल को खुश कर दिया, अब हम तुम्हारा भी दिल खुश करना चाहते हैं, जाओ, आज से हमने तुम्हें आजाद कर दिया, आजाद कर दिया। एक गुलाम हो करके, इंसान हो करके जब अपने मेहमान की इतनी इज्जत करता है, तो हम लोग किसके मेहमान हैं? अल्लाह के मेहमान हैं, बादशाह के मेहमान हैं, वो बादशाह के मेहमान थे, और हम किसके मेहमान हैं? बादशाहों का बादशाह, शहनशाहों का शहनशाह, रब्बुल अरबाब। ऐसे बादशाह का जो मेहमान बनना ना चाहे, उसके नसीब अगर फूटे नहीं तो फिर और क्या हुआ? शहनशाहों का शहनशाह, रब्बुल अरबाब, खालिकुस समावात वल अर्ज, अल्लाह ताला अपना मेहमान बनाना चाहता है।
और 24 घंटे में यह नबी की उम्मत का एजाज है। और नबियों की उम्मत को अल्लाह ने इतने वक्त तक के लिए मेहमान नहीं बनाया, उनके वहां मस्जिद ही जरूरी नहीं, उनकी अलग अलग इबादत गाहें होती थी। मस्जिद मुसलमानों के वहां है, और कितने वक्त अल्लाह मेहमान बनाता है? आप कितने वक्त मेहमान को खाना खिलाते हैं? दो टाइम। और अल्लाह कई मर्तबा बुला रहा है? पांच वक्त बुला रहा है। और कहा कि देखो सुबह उठ के आओ और उसके बाद आखिरी मुलाकात मुझसे करके फिर जाओ, सुबह भी इज्जत हासिल करो और दिन में भी इज्जत हासिल करो और रात में भी इज्जत हासिल करो। जिस कौम को अल्लाह ताला की ये इज्जत, अल्लाह की मेहमानी और अल्लाह का एजाज और अल्लाह का इकराम जिस कौम को पसंद न हो, ऐसी कौम बताइए दुनिया में बाइज्जत होगी या जलील हो? बोलो, आज क्या हुआ दुनिया में देखा आपने? जिल्लत है या नहीं है? इकरार भी है कि मंदिर टूटा नहीं, यह भी इकरार है कि मूर्तियां जो रखी गई वो कैसे रखना गलत था, शहीद करना भी गलत। मगर उसके बाद फैसला क्या हो रहा है? ये क्या है? ये इज्जत की चीज है? ये जिल्लत। और किसी के कलम में ताकत नहीं, किसी की जबान में ताकत नहीं, न किसी का कलम चल सकता, बेहुक्म खुदा के कभी जर्रा नहीं हिलता, बेहुक्म खुदा के कभी जर्रा नहीं हिलता, होती है हवा बंद तो पत्ता नहीं हिलता। अल्लाह की मर्जी के बगैर कुछ हुआ है, कुछ होता है, किसी का कलम चलता है, कोई फैसला हो सकता है। ये फैसला क्यों है ऐसा? और इस तरह के हालात, एक फैसला नहीं, कौन सी जगह है जहां पर इज्जत है मुसलमानों की, कैसा मुसलमान जलील हो रहा है और बार बार हो रहा है? यह जिल्लत खुद की हासिल की हुई है। हमें इज्जत अच्छी नहीं लगती, हमें इज्जत अच्छी नहीं लगती। अल्लाह हमें इज्जत देना चाहता है, अपने दरबार का मेहमान बनाना चाहता है और बाकायदा दावतनामा भेजता है, हय्या अलस्सलाह, आओ नमाज के लिए, हय्या अल फलाह, आओ कामयाबी की तरफ। यह दावतनामा नहीं तो और क्या है? फलाह में इज्जत भी आती है, फलाह में रोजी भी आती है, फलाह में कारोबार भी आता है, फलाह में अच्छी बीवी भी आती है, फलाह में अच्छी औलाद भी आती है, फलाह के अंदर आयशो आराम का सामान भी आता है, फलाह के अंदर अकीदा और ईमान भी आता है। हय्या अलल फलाह, आओ कामयाबी की तरफ, तुम्हें कामयाबी हम देना चाहते हैं। मगर मुसलमानों ने क्या तय किया? हमें ज्यादा कामयाबी की जरूरत नहीं, अल्लाह जितनी मिल गई इतनी बहुत है। आप बताइए, काम हफ्ते हफ्ते आया करेंगे, आप पांच मरतबा इज्जत देना चाहते हैं 24 घंटे में पांच मरतबा? देखिए इतनी ज्यादा जो है वो हजम भी नहीं हो पाएगा हमको, हमारे मैदे बड़े खराब हैं, हम जो पांच वक्त नहीं आ पाएंगे, हम तो हफ्ते में ठीक रहेगा। और बाद ने कहा हफ्ता भी नहीं तो साल में आया करेंगे, साल में ईद में आएंगे या फिर बकरीद में आएंगे। और बाद ने कहा सिर्फ जुमे को आया करेंगे। और बाद ने जो पाबंदी से आ रहे हैं, क्या इतने ही मुसलमान हैं जितने आए हैं? जो सड़कों पर घूम रहे हैं, जो घरों में बैठे हुए हैं और नमाज का वक्त हो रहा है उसके बावजूद घरों में पड़े हुए हैं, आप बताइए, ये खुद अपने आप को बेइज्जत करना चाहते हैं? इनको अल्लाह ताला का मेहमान बनना पसंद नहीं। तो अल्लाह के नबी, अल्लाह भी ऐसे लोगों से नाराज और अल्लाह के नबी भी ऐसे लोगों से नाराज है। कितना नाराज है पता है आपको? अल्लाह के नबी कितना नाराज है? आपने फरमाया मेरा जी चाहता है मैं अजान कहलवा दूं और उसके बाद अपने मुसल्ले पर किसी को इमाम बना दूं और खुद मैं मदीने की गलियों में गश्त करूं और जिस घर में कोई आदमी मिल जाए मुझे, कोई मर्द मिल जाए मुझे जो माजूर ना हो, मैं उसमें आग लगा दूं। पत्थर बरसाने वालों के हक में जिन्होंने दुआएं की हैं, वो अपने उम्मती कलमा पढ़ने वाले उम्मती के लिए फरमा रहे हैं मैं उस घर में आग लगा दूं। बल्कि आपने फरमाया अगर मुझे औरतों का और बच्चों का अंदेशा ना होता कि घर में औरतें भी हैं
जिनके लिए मस्जिद में जाना ज़रूरी नहीं है। लोग कहते हैं मस्जिद में औरतों को भी जाना चाहिए, अल्लाह के नबी क्या करें, इसीलिए तो मैं आग नहीं लगा रहा हूँ, घर में कौन है, औरतें हैं, बच्चे हैं, अगर इनका मुझे अंदेशा ना होता तो मैं इन घरों में आग लगा देता। अल्लाह के नबी भी खफा है, अल्लाह भी खफा है, जिससे अल्लाह भी खफा हो, जिससे अल्लाह का नबी भी खफा हो, और आदमी रोज़ाना 24 घंटे में 5 मरतबा अल्लाह को नाराज़ करे और 5 मरतबा मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाराज़ करे, ऐसे नाराज़ होने वालों पर अल्लाह की रहमत बरसेगी या अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से जिल्लत के कोड़े पड़ेंगे, क्या होगा? आज जो कुछ हो रहा है सब क्यों हो रहा है? इसलिए कि हमने अल्लाह का मेहमान बनना नहीं पसंद किया। हदीस में आता है कि जो आदमी मस्जिद में आता है, मस्जिद अल्लाह का घर है, हर आने वाला नमाजी अल्लाह का मेहमान होता है और अल्लाह उसका मेज़बान होता है। जो यहाँ अल्लाह जिसका मेज़बान हुआ, जन्नत में कौन मेज़बान होगा? जन्नत में वहाँ भी अल्लाह हुआ, नुज़ुलन मिन गफूरिर रहीम, ये मेहमान नवाजी है गफूरुर रहीम की तरफ से। जो मस्जिदों में अल्लाह का मेहमान बनेगा, अल्लाह जाला जन्नत में वो उसको अपना मेहमान बनाएंगे। जो यहाँ मेहमान बनना पसंद नहीं करेगा, अल्लाह ताला उसको जन्नत में भी मेहमान नहीं बनाएंगे। वही ज़ाकिर अलहुम रुकू ला यरकऊन, जब कहा जाएगा मैदान महशर में रुकू करो तो चाहेंगे खिफत खिसियाट मिटाने के लिए दुनिया में नहीं करते, लाओ यहाँ हम भी कर लें, तो फरमाए वो रुकू नहीं कर पाएंगे, सजदा नहीं कर पाएंगे, कमर उनकी तख्ते की तरह कर दी जाएगी। इसलिए मेरे भाइयों और अजीजों, ये सिर्फ इसलिए नहीं है कि हर आदमी अपने घर का जिम्मेदार है, कुल्लुकुम राई व कुल्लुकुम मसूलुन रायती, हर आदमी अपने घर का जिम्मेदार है, हर आदमी अपने घर की इस्लाह करे। और चाहे हमारे घर वाले बेइज्जत ना हों, हमारे घर वाले अल्लाह के घर के मेहमान बने, 24 घंटे में 5 मरतबा मेहमान बने। जब हर आदमी अपने घर की इस्लाह कर लेगा और हर घर के मेंबर जब मस्जिद में आने वाले बन जाएंगे, तो आपको पता है मस्जिदें यूं भी छोटी पड़ गई और उसके बाद ये मस्जिदें और तंग हो जाएंगी। और सिर्फ यही नहीं, अल्लाह ताला की तरफ से इज्जत के फैसले होंगे, अजमत के फैसले होंगे, भाई करेंगे इंशाअल्लाह, ये हम सब की जिम्मेदारी है। तो अल्लाह ताला ने क्या फरमाया, झूठे हैं कि अल्लाह आपसे नाराज़ हो गया, अल्लाह आपसे खफा हुआ, ना अल्लाह ने आपको छोड़ा है ना अल्लाह आपसे नाराज़ है। और क्यों नाराज़ होगा, आपने कोई कसूर वाला नाराज़ी वाला काम ही नहीं किया, आप तो गुनाहों से मासूम हैं, अल्लाह ताला ने सोच समझ करके आपको नबी बनाया है, और आप पर वही नाजिल होती रहेगी और आपके दर्जे बढ़ते रहेंगे और हर बाद में आने वाली हालत आपकी पहली हालत से अच्छी होती चली जाएगी। अल्लाह ने नबी को और खुश किया और खुश करने के बाद अल्लाह ने फिर खुश भी किया और एक वादा और किया है, और बड़ा अजीम है वो वादा, वो इंशाअल्लाह ताला उसके बारे में फिर अर्ज किया जाएगा। अल्लाह इन गुजारिशात को कबूल फरमाए, अमल करने की तौफीक अता फरमाए। लई क़ैमत साहब की तबीयत ख़राब है, कैंसर हो गया है, अल्लाह उनके हाल पर रहम फरमाए, शिफा अता फरमाए। अब्दुल हादी की तबीयत ख़राब है, अल्लाह शिफा अता फरमाए। हाजी मोहम्मद इलियास साहब बहुत ज़्यादा बीमार हैं, डॉक्टरों ने जवाब दे दिया है, अल्लाह उनके हाल पर रहम फरमाए और अल्लाह ताला उनको शिफा अता फरमाए। और उम्मत के जितने भी बीमार हैं सब के लिए दुआ कीजिए, अल्लाह ताला सबको शिफा अता फरमाए। हम सब क्या हैं, हम सब क्या हैं, अल्लाह के मेहमान हैं, और कुरान सुना है हमने, और मेहमान क्या कर रहा है, मांग रहा है अल्लाह से, मेहमान मांग रहा है, तो मेज़बान क्या कहेगा, मेहमान को खाली वापस कर दे। इसलिए दुआ कीजिए दिल से, अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व अला आलि सय्यिदिना कमा तुहिब्बु व तर्ज़ा अदद मा तुहिब्बु व तर्ज़ा, अल्लाहुम्मा अंतस सलाम व मिनकस सलाम तबारकत या ज़ल जलाल वल इकराम, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन नार, اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، واخذل الكفرة واليهود والنصارى والمشركين الظالمين، اے اللہ ہم سب کی حاضری کو اپنی رحمت سے قبول فرما، اے اللہ تو نے توفیق دی ہے تو تیرے دربار میں آئے ہیں، اے اللہ بار بار اپنے دربار میں آنے والا بنا دے، اے اللہ ہمیں ان لوگوں میں شامل نہ فرما، اے اللہ جو تیرے گھر کے مہمان بننا نہیں چاہتے، اے اللہ وہ بننا نہیں چاہتے بلکہ تو ان کو بنانا نہیں چاہتا، اے اللہ ہمیں ان میں شامل نہ فرما جو تیرے دربار سے بھگا دیے جاتے ہیں، دھتکار دیے جاتے ہیں، اے اللہ ہم سب کو، ہمارے اعزاء اقربا کو،
ہمارے بچوں کو، ہمارے متعلقین کو، اے اللہ تمام ایمان والوں کو مسجدوں میں آنے والا بنا دے، اے اللہ عزت اور عظمت کے فیصلے نازل فرما، اے اللہ نصرت اور حمایت کے فیصلے نازل فرما، اے اللہ اس درس قرآن کو اپنی رحمت سے قبول فرما لے، اے اللہ اس کی برکت سے پورے محلے پر برکتوں کا نزول فرما، شرور اور فتن سے حفاظت فرما، اے اللہ جہاں کہیں تیرے بندے پریشان حال ہیں غیب سے ان کی مدد فرما، اے مالک جو بیمار ہیں اے مالک ان سب کو شفاء کاملہ عطا فرما، جنہوں نے پرچے دیے ہیں زبانی کہاں ہے یا نہیں کہہ سکیں اے اللہ ان سب کو شفاء کاملہ نصیب فرما، اے اللہ جن کو رشتوں کی ضرورت ہے اچھے رشتوں کے انتظامات فرما دے، اے اللہ جن کے رشتے طے ہو چکے ہیں خیریت کے ساتھ پائے تکمیل تک پہنچا دے، اے اللہ جن کے رشتے ہو چکے ہیں مگر وہ اولاد سے محروم ہیں ان کو نیک اور صالح اولاد عطا فرما، اے اللہ جن کے وہاں رشتے بھی ہو چکے ہیں اور اے اللہ اولاد کی امید بھی ہے خوشی بھی ہونے والی ہے، اے اللہ ولادت کے مرحلے کو آسان فرما دے، اے اللہ صحت اور عافیت کے ساتھ، اے اللہ صحت اور عافیت کے ساتھ صحیح سالم اولاد عطا فرما، جن کو ملازمت کی ضرورت ہے اچھی ملازمت عطا فرما، اے اللہ جو کاروبار کے اعتبار سے پریشان ہیں ان کے کاروبار میں ترقی عطا فرما، حلال روزی حاصل کرنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ عالم اسلام میں امن و امان قائم فرما، اے اللہ تمام مدارس کی، تمام مساجد کی، تمام مراکز اسلامیہ کی حفاظت فرما، اے اللہ حرمین شریفین کی حفاظت فرما، مسجد اقصیٰ کی حفاظت فرما، تمام ایمان والوں کے جان کی، مال کی، عزت اور آبرو کی حفاظت فرما، اے اللہ ہمارے ملک کی، ہمارے وطن کی، ہمارے شہر کی فرقہ پرستوں کی شرارتوں سے حفاظت فرما، اے اللہ جو دنیا سے جا چکے ان سب کی مغفرت فرما، اے اللہ ہم سب کو اسلام پر زندہ رکھ، ایمان پر موت دے، ایمان والوں کے ساتھ حشر فرما، آمین یا رب العالمین، وصلی اللہ علی النبی الکریم برحمتک یا ارحم الراحمین۔